अगर एक एनिमल दूसरे से मिल जाए तो क्या होगा, चलिए देखते हैं। एलिफेंट प्लस ईगल, हॉर्स प्लस बियर, गोरिल्ला प्लस डेथ। लास्ट वाला तो और भी खतरनाक है। चलिए देखते हैं कौन कौन अपने मम्मी पापा से प्यार करते हैं। जो जो अपने मम्मी पापा से प्यार करते होंगे वो हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करेंगे। डायनासोर प्लस टाइगर प्लस बुल,